फिर गाड़ी चालू हो गया। जैसे ही हम लोग बुकिंग में घुसे, हम सोचे चलो भाई ये गाड़ी नहीं रुकेगा, आगे जाएगा गाड़ी खतरा होगा, गाड़ी कुछ भी हो सकता है। इसके लेके हम लोग मिलके चैन खिंचवाए, गाड़ी को रुकवाए। धीरे धीरे जैसे रनिंग पकड़ा गाड़ी, फिर आवाज़ करने लगा, काफ़ी आवाज़ करने लगा। उसके बाद में फिर भगवानपुर स्टेशन नज़दीक आया। कैसा आवाज़ किया था जब ट्रेन रुका? रुका, हम लोग नीचे उतरे, देखे तो क्या प्रॉब्लम है, तो देखे तो चक्का ये करीब 8-10 इंच के आसपास में टूट गया था। दरभंगा से मुजफ्फरपुर होते हुए मुंबई को जाने वाली 11:62 पवन एक्सप्रेस ट्रेन 15 किलोमीटर तक टूटे हुए पहिए पर चलती रही और जब पवन एक्सप्रेस भगवानपुर स्टेशन पर रुकी तो यात्रियों ने उतर करके देखा कि आखिर यह आवाज कैसा आ रहा था। फिर पाया कि S11 कोच की जो पहिया है वह पूरी तरह से क्षतिग्रस्त है और उसी का आवाज आ रहा था। इस बात की सूचना वे लोग गार्ड को देते उससे पहले ही ट्रेन खुल गई और फिर यात्रियों में अफरा तफरी का माहौल बन गया। वे लोग गार्ड को सूचना देते उससे पहले ही ट्रेन खुल गई और यात्री पुनः ट्रेन में चढ़ गए। बाकी आगे क्या हुआ उससे पहले मेरा नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम मनमीत है और आप जनता न्यूज नेटवर्क देख रहे हैं। आपको बता दें कि दरभंगा से मुजफ्फरपुर होते हुए मुंबई को जाने वाली पवन एक्सप्रेस ट्रेन अपने नियत समय से 5:36 शाम को खुली थी और 5:52 पर जब वह भगवानपुर स्टेशन पर पहुंची और इस बीच जब ट्रेन से एक अजीब तरह का आवाज आ रहा था तो यात्री इस बात के निगरानी में थे कि आखिर यह ट्रेन से आवाज ऐसा क्यों आ रहा है। और फिर जब ट्रेन जा करके यानी कि पवन एक्सप्रेस जा करके भगवानपुर स्टेशन पर रुकी और तमाम यात्रियों ने रुक करके ट्रेन को देखा तो S11 कोच के तमाम यात्रियों ने यह पाया कि S11 कोच की जो पहिया है वह पूरी तरह से क्षतिग्रस्त है और दरभंगा से भगवानपुर तक 15 किलोमीटर ट्रेन इसी क्षतिग्रस्त पहिए के सहारे आ गई है। और जैसे ही इस बात की सूचना देने के लिए यात्रियों ने गार्ड के पास पहुंचा उससे पहले ही ट्रेन खुल गई और फिर यात्रियों में अफरा तफरी का माहौल बन गया। जो जहां थे वहीं फिर से ट्रेन में चढ़ गए और फिर यात्रियों ने सूझबूझ से उस ट्रेन को चैन पोलिंग किया और फिर चैन पोलिंग करके वह ट्रेन रुकते तब तक ट्रेन भगवानपुर से 4 किलोमीटर आगे बढ़ गई थी। और फिर जब ट्रेन रुकी और तमाम यात्री ट्रेन से नीचे उतरे और फिर इस बात की सूचना उन लोगों ने गार्ड को दिया, गार्ड ने लोको पायलट को दिया और फिर लोको पायलट ने अपने कंट्रोल रूम में इस बात की सूचना दी। बाकी आपको बता दें कि लोको पायलट ने कंट्रोल रूम में बात करते हुए यह कहा कि एक बड़ी रेल दुर्घटना होने से हम लोग बच गए हैं और 11:62 पवन एक्सप्रेस की कोच नंबर S11 का जो पहिया है वह पूरी तरह से क्षतिग्रस्त है। लोगों ने चैन पोलिंग किया है और हम भगवानपुर से 4 किलोमीटर आगे रेल लाइन पर इस रेल को लेकर के खड़े हुए हैं। इस बात की सूचना मिलते ही कंट्रोल रूम से तमाम उच्च अधिकारी उस मौके पर पहुंचे और मौके पर पहुंच करके S11 उस कोच को ही काट करके निकालने का प्रयास किया जाने लगा। बाकी यह समझिए कि चैन पुलिंग ट्रेन में इसीलिए बनाया जाता है कि अगर कोई विकट परिस्थिति हो, अगर कोई इस तरह का स्थिति हो तो यात्री आजाद हैं चैन पुलिंग करने के लिए। लेकिन चैन पुलिंग या कोई भी नियम कानून या कोई भी सरकार की सुविधा उसका नाजायज लाभ लोग उठा ही लेते हैं। लेकिन ऐसा पहली बार देखने को मिला है कि अगर किसी ट्रेन के कोच की पहिया क्षतिग्रस्त हुई है और यात्रियों ने इस बात की सूचना लोको पायलट को दी है और फिर लोको पायलट ने कंट्रोल रूम को दी है, उससे पहले ही यात्रियों को इस बात की सराहना मिलनी चाहिए कि पवन एक्सप्रेस 11:62 से होने वाली एक बड़ी रेल दुर्घटना से यात्रियों ने बचा दिया। बाकी आपको बता दें कि जब भगवानपुर से 4 किलोमीटर आगे यह ट्रेन रुक गई है तब कंट्रोल रूम से तमाम उच्च अधिकारी पहुंचे हैं और S11 कोच के डब्बे को उस रेल से काट करके निकाला जा रहा है। वहीं भगवानपुर के सहायक स्टेशन मास्टर गुड्डू कुमार बताते हैं कि जब इस बात की सूचना हमको मिली तब हमने अपने सीनियर अधिकारी को कहा और रेल मंडल के DCI अशोक कुमार यादव मौके पर पहुंचे और उन्होंने तमाम इंजीनियर्स और वर्कर को लेकर के आए हैं। S11 कोच को काट करके निकाला जा रहा है और फिर वहां पर कोई एक और कोच जोड़ करके इस ट्रेन को जल्द ही रवाना किया जाएगा। बाकी इस खबर में मैं आपसे पुनः एक बार कहूंगा कि सरकार के तरफ से जो भी सुविधाएं, जो भी नियम कानून रूल रेगुलेशन बनाए गए होते हैं वह इन्हीं स्थितियों में उपयोग करने के लिए बनाए गए होते हैं। और मुख्य रूप से बात करें कि ट्रेन में अगर चैन पुलिंग की कोई व्यवस्था दी गई है तो आपको कहीं भी रुक करके और ट्रेन को रोक करके अपने सुविधा के अनुसार उतरने के लिए नहीं दिया गया है। कहीं ना कहीं अगर पवन एक्सप्रेस या ऐसी कोई भी ट्रेन जो क्षतिग्रस्त है, अगर वह अपने प्रकृति आवाज़ के अलावा कोई और आवाज़ दे रही है
और अगर कहीं से धुआं निकल रहा है या फिर अन्य कोई ट्रबल आपको ट्रेन में दिख रहा है तो इन सब स्थितियों में आप चैन पुलिंग का उपयोग करें और फिर ट्रेन को रुकवा करके इसकी सूचना आप गार्ड और उस ट्रेन के लोको पायलट को अवश्य दें। जरा सोचिए कि हाल ही में हम और आप असम के रेल दुर्घटना से उबरे हैं और अगर वहीं पर कोई रेल दुर्घटना पुनः हो जाती, यह आपके और हमारे साथ देश के लिए कितनी बड़ी घटना होती। बाकी जिन यात्रियों ने चैन पुलिंग करके इस बात की सूचना गार्ड और लोको पायलट के दी है उनको बधाई तो मिलनी ही चाहिए। बाकी यह बड़ी अपडेट के साथ हम आपके सामने आए थे। बाकी हम फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में। इस तरह की तमाम खबरों के लिए आप बन रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।